अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू माय चैनल फ्रेंड्स। सुजुकी खैबर फ्रंट व्हील बेरिंग रिप्लेसमेंट के पार्ट 1 में आपको खुशामदीद कहते हैं। इस वीडियो में हम आपके साथ फुल प्रोसीजर्स शेयर करेंगे कि किस तरह से आपने सुजुकी खैबर के हब्स जो हैं, व्हील फ्रंट व्हील्स के हब्स जो हैं, इनको गाड़ी से रिमूव करना है, किस तरह आपने इनको बाहर निकालना है और बाहर निकालने के बाद किस तरह आपने इनके बेरिंग जो है उनको रिप्लेस करना है। तमाम प्रोसीजर आपके साथ शेयर करेंगे। बेरिंग के साइजेस, सील के साइजेस और बगैर हाइड्रोलिक प्रेस के आपने किस तरह से बेरिंग्स बगैर हैमर और बगैर हाइड्रोलिक प्रेस के किस तरह से बहुत ही आसानी से रिप्लेस करने हैं, वो तमाम तरीक़ाकार आपके साथ शेयर करेंगे। तो वीडियो बहुत ही दिलचस्प होने वाली है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इसमें जो हमने ट्रिक बताई है बेरिंग्स को रिमूव करने की, बहुत ही दिलचस्प ट्रिक है। बगैर हैमर के और बगैर हाइड्रोलिक प्रेस के आप ख़ुद भी आसानी से कार के ऊपर इस तरह से बेरिंग्स को रिप्लेस कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस मकसद के लिए सबसे पहले आपने देखा कि मैंने गाड़ी का व्हील रिमूव किया। रिमूव करने के बाद एंड का 17 mm का नट रिमूव किया। वो रिमूव करने के बाद अभी आप देख सकते हैं कि इसका जो गोडे का नट है, सीवीटी जॉइंट का जो 30 mm का नट है, स्प्लिट पिन रिमूव करने के बाद मैं इस नट को जल्दी से रिमूव कर रहा हूँ। फ्रेंड्स, आपने भी इसी तरह दो इसके जो स्टड्स हैं इनके दरमियान कोई रॉड वगैरह फंसा कर इस तरह इजीली इस नट को खोल लेना है। उसके बाद आप देख सकते हैं कि मैं इसका जो स्टीयरिंग का ये एंड है, इसके ऊपर इस तरह से हैमरिंग कर रहा हूँ और हैमरिंग करके मैंने इसको रिमूव किया है। ये आपको इसलिए बताया है कि अगर आपके पास बॉल जॉइंट रिमूविंग टूल ना हो तो आप इस तरह हैमरिंग करके इसको कार पर इजीली निकाल सकते हैं। इसको निकालने के बाद फ्रेंड्स, इसकी जो ब्रेक का पाइप था उसकी लॉक निकाल कर उसको मैंने शॉक से साइड पे कर लिया है। और उसको साइड पे करने के बाद अभी आप देख सकते हैं कि ये जो 17 mm के शॉक के बोल्ट्स होते हैं, जहाँ से हम कैमर की एडजस्टमेंट करवाते हैं, अलाइनमेंट सेट करवाते हैं, 17 mm के दोनों बोल्ट्स को मैंने इस तरह से जल्दी से खोल लेना है। ये फ्रेंड्स, जब ऊपर वाले दोनों बोल्ट्स खोल जाएंगे तो नीचे हमारा सिर्फ सस्पेंशन आर्म का जो जॉइंट है उसका बोल्ट रह जाएगा। वो 14 mm का बोल्ट होता है और ऊपर दोनों 17 mm के बोल्ट होते हैं। तो इनको हमने 17 mm की सॉकेट और स्पैनर की मदद से जल्दी से रिमूव कर लिया और रिमूव करने के बाद इनको हमने बाहर निकाल लिया। इस तरह से बाहर निकालने के बाद ये 14 mm की सॉकेट की मदद से अब नीचे वाला जो इसका चिमटे का बोल्ट है, बाल जॉइंट का जो बोल्ट है, इसको हमने इस तरह से खोलना है। इसको खोलने के बाद किसी पिन वगैरह की मदद से इस बोल्ट को बाहर निकाल लेंगे ताकि इसकी थ्रेड्स वगैरह डैमेज ना हो। और उसके बाद फ्रेंड्स, ये सुजुकी खैबर के जो कैलिपर के ब्रेक कैलिपर के बोल्ट्स होते हैं, ये 12 mm के बोल्ट्स होते हैं। मेरान में 17 mm के इस जगह दो बोल्ट्स आते हैं, लेकिन इसमें 12 mm के ये दो बोल्ट्स दिए गए होते हैं। तो हमने जल्दी से इनको रिमूव कर लेना है और इनको खोलने के बाद फिर हमने जो इसकी ब्रेक का पिस्टन है, कैलिपर का पिस्टन है, इस तरह अंदर स्क्रू ड्राइवर डालकर इसको हल्का से रिवर्स कर लेना है ताकि हमारा जो ब्रेक का कैलिपर है इजीली इस तरह से उतर जाए। तो हमने इस तरह से इसको उतार लेना है। आप देख सकते हैं ब्रेक पैड्स भी हमने निकाल लिए हैं। इसकी ये साइडों पे जो फिटिंग की स्ट्रिप्स होती हैं ये भी हमने निकाल लिए हैं। और लास्ट में बाल जॉइंट का बोल्ट रिमूव करने के बाद हम आपको कम्प्लीटली बाहर निकाल लेंगे और इंशाल्लाह आपको नेक्स्ट पार्ट में बताएंगे कि किस तरह हम बगैर हाइड्रोलिक प्रेस और बगैर हैमर के बेरिंग्स को किस तरह से रिप्लेस करेंगे। बहुत ही सेफ तरीका है। अगर आप इस तरह से व्हील बेरिंग्स को रिप्लेस करेंगे तो जापानीज़ के अलावा चाइनीज़ और लोकल बेरिंग्स से भी आप बेहतरीन लाइफ हासिल कर सकते हैं। लोकल बेरिंग्स भी 2 से 3 साल तक चला सकते हैं। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में। इसके साथ ही अल्लाह हाफ़िज़।